आप सबकी आवाज़ आशा के सम्मानित सदस्यों के द्वारा चूड़ा दही भोज का कार्यक्रम में आप सभी मित्रों को सादर आमंत्रित करते हैं। 14 जनवरी 2025 को हाजीपुर में मकर संक्रांति के उपलक्ष्य में माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं पूर्व केंद्रीय मंत्री के निर्देशानुसार आप सबकी आवाज़ आशा पार्टी की ओर से तमाम बिहार के सभी पदाधिकारी, राष्ट्रीय पदाधिकारी एवं पार्टी के तमाम लोगों का और जनता का दही चूड़ा का भोज आयोजन किया गया है। मंगलम वाटिका एवं मैरिज हॉल सर्किट हाउस के पीछे वैशाली पार्क के बगल में वार्ड नंबर 26 हाजीपुर वैशाली।